अरे नालायक, तेरे कपड़े धो धोकर मैं पागल हो जाती हूँ। मेरे लिए वॉशिंग मशीन लेके आ रे। मैं वॉशिंग मशीन लेके आता हूँ रे तेरे लिए। मैनेजर साहब, मुझे यहाँ काम दे दो रे, मुझे पैसे की जरूरत है। हाँ, तुम जाके सिर्फ करो और हमारा होटल का ड्रेस भी पहन लेना। ये लीजिए सर आपका गर्मा गर्म डिलीशियस खाना। ये ले रे तेरे पैसे, तूने बहुत अच्छा काम किया है। थैंक यू मैनेजर साहब। ये पैसे लो और मुझे एक अच्छा वॉशिंग मशीन दो। जी सर, मैं आपको देता हूँ। ये ले रे माँ तेरी नई वॉशिंग मशीन।